हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, हमारी गाड़ी में आवाज़ आ गई है, टक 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 की आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। तो आज हम आए हैं रिजवान भाई के पास। तो ये रहे हमारे रिजवान भाई। कैसे हो रिजवान भाई? रिजवान भाई, हमारी गाड़ी में टक टक की आवाज़ आ रही है, चेक करोगे किस चीज़ की है? देखते हैं, चेक करो। बोनट खोलो एक बारी, देखते हैं। हाँ, बोनट खोल देता हूँ। ये लो। तो गाइस ये देखो, इसमें क्या कर रहे हैं? कैसे हो समीर? बढ़िया भैया, बढ़िया। और भाई हीरो कैसे हो? ठीक है भैया, इसको कलर एक बार स्टार्ट चाबी तो करते हैं स्टार्ट गाड़ी को और दिखाते हैं रिजवान भाई को। क्या गियर में डालूं रिजवान भाई? कैसे करूं? ऐसे ही रहने दो, स्टार्ट रहने दो। फुल टेंशन ना लो वीरे। गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन है। हाँ जी, वाइब्रेशन आ रही है, इसकी माउंटिंग आवाज़ आ रही है। इसकी माउंटिंग टूटी हुई है। ये माउंटिंग टूटी हुई है, तो ये बदल जाएगी? हाँ, चेंज हो जाएगी। तो मिल जाएगी अभी? हाँ, मिल जाएगी। तो ठीक है, लेके आइए आप और चेंज करिए इसको। तो गाइस ये देखिए, माउंटिंग हमारी टूट गई है, ये यहाँ से टूटी हुई है। ये देखो, इसकी क्या रबड़ टूट जाती है सर? क्या टूट जाता है? रबड़ टूट जाती है कंफर्म यही वाली टूटी है ना? तो कोई बात नहीं, आप खोलवाइए और बदलवाइए इसको। तो गाइस आपको दिखाते हैं कैसे माउंटिंग चेंज करेंगे और कितने की पड़ती है ये। कॉस्टिंग कितने की होगी आइडिया रिजवान भाई? ये 900,000 के आसपास। 900,000 रुपये की होगी। कोई बात नहीं, आप चेंज कर दीजिए, कोई बात नहीं। तो गाइस माउंटिंग खुलती है और माउंटिंग नहीं मंगाते हैं और उसके बाद चेंज करते हैं, दिखाते हैं आपको कैसे खुलती है और कैसे चेंज होती है। बाकी सब कुछ ठीक है रिजवान भाई? बाल सब ओके। यहीं से ये देख रहे हैं रबड़ टूटी हुई है ये? ये साइड से दीजिएगा, साइड वाला। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो कोई बात नहीं, आप चेंज करो इसको। और इसमें क्या हो रहा है, क्या कर रहे हो समीर भाई? गियर की सेटिंग हो रही है, चलो करो कोई बात नहीं। तो ठीक है गाइस, मंगवाते हैं माउंटिंग और डलवाते हैं अपनी गाड़ी में। ऐसे कभी सेटिंग तो गाइस ये देखिए, आ गए हमारे साथ राजा अली जी और समीर जी। कैसे हो समीर भाई? तो समीर भाई खोल रहे हैं इसकी माउंटिंग। ये देखिए, कोटिंग उतर रही है ना? कितनी कोटिंग मारी हुई है इसके ऊपर। जैसे अभी निकलती है, खुल गई यार, टक की आवाज़ आई है। कोडिंग और काफी बार खुल रहा है। हाँ, पहली बार खुल रही है। अच्छा, आपको पता लग गया पहली बार खुल रही है? पता लगेगा भैया। हाँ, 60,000 चल गई गाड़ी अभी तक, 60,000 चल गई है मेरी गाड़ी, अब पहली बार खुल रही है। बोलते रहना। तो समीर भाई, पहली बार खुल रही है माउंटिंग? हाँ जी, तो ये देखिए, पहली बार खुल गई ये। तो गाइस ये देखिए, बाकी और कोई काम तो नहीं है इसमें है रिजवान भाई? और कोई काम तो नहीं है इसमें गाड़ी में? सस्पेंशन वगैरह, शॉकर वगैरह सब ठीक है इसके? तो रिजवान भाई ने गाड़ी चला के देखी थी अभी पहले, तो कोई दिक्कत नहीं आई है। ये माउंटिंग हमारी कह रहे ख़राब हो गई है। तो ये देखिए, ये 3 बोल्ट है इसके, ये 3 बोल्ट से खुल जाए? 4 है, ओके। तो 4 बोल्ट से खुल जाएगी, ये बाहर आ जाएगी। तो इसको इंजन को उठाना पड़ता है इससे? जैक से उठाने ओके, तो ये बाहर आएगी। तो खोल के देखते हैं कैसे, कहाँ से टूटी हुई है ये। ये देखो, नट से पता लग रहा है नहीं? दिक्कत कोई नहीं आ रही है, सिर्फ आवाज़ आ रही है, गूंज आ रही है, उसकी वजह से चेंज कर रहे हैं हम लोग। हाँ, वाइब्रेशन है, गूंज मीन्स वाइब्रेशन ही, वाइब्रेशन आ रही है जी। बेल्ट भी उतारनी है? बेल्ट तो नहीं डलवाई थी। अच्छा, और कुछ चेक करना? ओके ओके, करो करो, कोई बात नहीं। तो गाइस ये देखिए, समीर भाई ने हमारे बोल्ट खोल दिए इसके सारे, और ये देखिए कैसे माउंटिंग बाहर आती है, आपको दिखाते हैं।
चारों खुल गए? हाँ ये चारों नट खुल गए। अभी एक और है, आप कह रहे हो 4 है? ये छुपा रुस्तम है। अच्छा ये नीचे की तरफ से होता है? हाँ जी। 5 नट होते हैं बेसिकली इसमें हैं। तो गाइस आप देख रहे हैं टोयोटा लीवा, और ये ऊपर वाली माउंटिंग है इसकी, इंजन वाली माउंटिंग कहते हैं इसको, क्या कहते हैं इसको? इंजन माउंटिंग कहते हैं जी। इंजन माउंटिंग। हाँ जी। तो गाइस ये इंजन वाली माउंटिंग है जो हमारी टूट गई है, और समीर भाई को दम लगाना पड़ रहा है क्योंकि पहली बार खुल रही है वो, तो इसीलिए ये देखिए। चल रहा है यार यहाँ। हाँ जी आना एक बार। टाइट है, कोई बात नहीं, खोलिए आप, कोई बात नहीं। तो गैस जैसे खुलती है आपको दिखाते हैं, निकलती है माउंटिंग आपको दिखाते हैं ये कैसे निकलती है। आराम से हाथ में मत लगवाना, बस हाथ में मत लगवाना, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो खोलिए समीर भाई आप, कोई बात नहीं। तो गाइस ये देखिए माउंटिंग हमारी खुल गई है। तो रिजवान भाई बेल्ट क्यों खुलवा रहे हैं हम, उसमें क्या चेक करोगे आप? बैरिंग की भी आवाज़ आ रही है, बैरिंग की आवाज़ से आ रही है। किस चीज़ की? बैरिंग की है वो आवाज़। कोई बात नहीं, आप चेक कर लो जो आपको सही लगता है। चार की जगह 5 नट है इसके अंदर। तो ये देखिए गाइस, ये माउंटिंग हमारी निकल गई है, और ये छुपा हुआ बोल्ट है। और ये टूटी कहाँ से हुई है? ये देखो ना बैरिंग। हाँ ये टूट गई है। ठीक है कोई बात नहीं, आप मंगाइए इसको, चेंज कराइए, नहीं लगाइए, और बेल्ट खोल के भी चेक कर लेना एक बार। तो गाइस रिजवान भाई आ गए, ले आए रिजवान भाई। तो गाइस ये देखिए माउंटिंग ले आए हैं, ओरिजिनल है, बिल्कुल ओरिजिनल है। ओरिजिनल है। तो कोई बात नहीं, फिट करिए और लगा के एक बार चला के देखते हैं इसके बाद। तो गाइस ये देखिए माउंटिंग हमारी लग गई है। तो रिजवान में बेल्ट खोलने की जरूरत है? आप कह रहे थे कि पहले लगा के चेक करोगे इसको? चला के चेक करोगे आप पहले इसको? तो गाइस 110% माउंटिंग की आवाज़ थी वैसे। ठीक है कोई बात नहीं, इसके बाद चला के देखते हैं। तो गाइस माउंटिंग हमारी लग रही है, और समीर भाई लगा रहे हैं, देखिए माउंटिंग लगा रहे हैं। गाड़ी एक बार चला के देख लेंगे, कुछ और कमी होगी तो फिर उसके हिसाब से फिर दोबारा देखते हैं। बाकी जैसा कि रिजवान भाई ने बताया था कि माउंटिंग ही आपकी ख़राब है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन आ रही है गाड़ी के अंदर, जो हूँ करके आवाज़ आ रही है। और एक बार चला के देखेंगे फिटिंग करने के बाद कि वो आवाज़ ख़त्म हुई नहीं हुई, क्योंकि आप देख सकते हैं, देखिए काम रिजवान भाई के पास बहुत ज़्यादा है, गाड़ियाँ इनके पास लाइन से खड़ी हुई हैं। और ये देखिए ये सारे इनके भाई काम करने वाले वर्कर है जी हमारे। ये वर्कर है, कोई बात नहीं, हमने रख रखा है। कोई बात नहीं। क्या कह रहे हो यार? तो गाइस ये देखिए लग गए बोल्ट, ऑलमोस्ट सारे लग गए हैं समीर जी। हाँ जी। ये देखिए कैसे हो? ठीक है चलो। चलो तो गाइस ये देखिए बोल्ट सारे कस गए, जैक से उतार रहे हैं इसको, निकाल लो। तो रिजवान भाई एक बार चला के देखोगे आप? लो जी, अच्छी तरह कसना समीर। तो गाइस ये देखिए काम पूरा कंप्लीट हो गया, बाकी एक बार गाड़ी चला के देखेंगे। आप क्यों नहीं कर रहे काम? हैं? मालिक ने मना कर, मालिक ने मना किया इनको। वर्कर है हमारे। मस्ती मारते हैं समीर, सबसे ज़्यादा मस्ती खो रहे हैं यहाँ पे, बहुत मस्ती मारते हैं, और अच्छी बात भी है, मस्ती मारते मारते ही टाइम पास होता है बढ़िया से इनका। काम करेंगे, वर्कर बैठे ही हैं। चलो कोई बात नहीं, बैठो जी बैठो। चलो गाइस हो गया ऑलमोस्ट डन, पूरा हो गया कंप्लीट। तो चलिए तो चलिए समीर और रिजवान जी ट्राई मार के एक बार चला के देखोगे? तो गाइस ये देखिए हमारे साथ है समीर जी, ओ रिजवान जी, सॉरी
वो समीर जी से बात कर रहा था इसलिए। तो गाइस ये देखिए, और चलाते हैं और मेन चेक करते हैं। जो वाइब्रेशन आ रही थी गाड़ी के अंदर वो ख़त्म हुई या नहीं हुई। माउंटिंग चेंज करने से अगर वाइब्रेशन ख़त्म हो गई है, क्योंकि आवाज़ बड़ी वो चुभ रही थी। रिजवान भाई आ रही है आवाज़, आपको आ रही है वो? नहीं आ रही, कोई बात नहीं, थोड़ा सा और चला के देखना। एक बार खाली रोड आएगी ना तो एक बार स्टॉप करके फिर चला के देखना। जय हो बाबा जी। क्योंकि स्टार्टिंग में ही गियर डालते ही हूँ हल्की सी हूँ की आवाज़ आती थी। सिस्टम में भी है। हाँ वो इसके वो जो मैंने लगवाया भी है साउंड वाला। बाकी इसको एक बार चला के देखते हैं। फिलहाल तो मेरे को भी नहीं लग रही आवाज़ है। बाकी एक बार स्टॉप करके एक बार गाड़ी रोकोगे ना आप, एक बार रोक के दोबारा उठाओगे ना, क्योंकि उठाते टाइम ही आती थी हल्की सी वो करके, जैसे आपको दिखाया था मैंने। हाँ ये देखिए गाइस, एक बार स्टॉप कर दी हमने गाड़ी को, और अब एक बार दोबारा उठा के देखते हैं गाड़ी को। नहीं है, नहीं आ रही, हल्की सी आई है। नहीं, और इसमें एक बेरिंग जरूर कोई ना कोई है जो आवाज कर रहा है। बेल्ट उतार के वो भी चेक करवा देता हूं। ठीक है, वो भी चेक कर लो अब। बाकी वो वाइब्रेशन नहीं आ रही बस। पहले इस पे भी स्टीयरिंग पे आपने एहसास नहीं किया स्टीयरिंग पे वाइब्रेशन आ रही थी? स्टीयरिंग का इतना ध्यान नहीं दिया मैंने रिजवान भाई, मगर वो मेरे को गाड़ी चला रहा था ना तो उसकी वाइब्रेशन जरूर आ रही थी गाड़ी में, कि हूँ करके हल्की सी आवाज़ आती थी। आप अपने आप तसल्ली कर लो, आप अपने हिसाब से पूरा करो जो आपको कमी लग रही है। बाकी मेरे हिसाब से तो अब नहीं आ रही। तो चलो ठीक है, चलते हैं गाइस दुकान पे दोबारा से। फिलहाल आवाज़ तो बिल्कुल बंद हो गई, आवाज़ कोई आई नहीं थी गाड़ी के अंदर। अगर कुछ ऐसा होता तो बैठे हैं। हाँ बिल्कुल, एक बार हम भी चला के देखेंगे एक बार। अभी तो रिजवान भाई चला रहे हैं, तो उसके बाद खुद भी चला के देखेंगे कि आवाज़ वाली ख़त्म हो गई। वैसे तो अभी साथ में आ ही नहीं रही आवाज़। गाइस हमारे काम तो पूरा कंप्लीट हो गया। तो रिजवान भाई और कोई काम तो नहीं है इसके अंदर? नहीं, और कोई काम नहीं है। ओके, सर्विस रहेगी, हम परसों आप आओगे लेके सर्विस कर देंगे। चलो ठीक है, थैंक यू सो मच। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।